अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज आपके लिए लाए हैं हायर का रेफ्रिजरेटर हायर 246। ये आप देख सकते हैं। आज आपको दिखा रहे हैं। अगर आप कहीं से भी लेना चाहें तो इसका जो मॉडल नंबर है वो 246 है। और ये आप देख सकते हैं, इसके अंदर ऊपर वाले खाने में 2 जाली हैं, 2 रैक है। नीचे वाले खाने में भी 2 जाली हैं। नीचे उन्होंने बॉक्स भी दिया हुआ है सब्ज़ी वगैरह रखने के लिए। और खूबसूरत मॉडल बनाया उन्होंने हायर 246। ये ग्रीन कलर का है। इसमें कलर 3 होते हैं, ब्लैक होता है, रेड होता है, ग्रीन होता है। बहुत प्यारा कलर है ये बहुत ही अच्छी तैयार किया है रेफ्रिजरेटर उन्होंने। और ये इसका बिग बॉक्स है सब्जियां वगैरह रखने के लिए। ये इन्होंने वारंटी कार्ड पर है और ये अच्छी किस्म की बना दी है।